बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। My name is Abu Bakar. अबू बकर। अबू बकर, पहला टेस्ट है आपका। Yes. अबू बकर, एक क्वेश्चन भी आपसे पूछना है। आप हमें ये बता दें कि माउस को किसने इन्वेंट किया है? Douglas Lewis. डॉगलस इंगलबर्ट ने। किस सन में? खैर 1964 में। ठीक है बेटा, आप टाइप करना शुरू करें। वेरी गुड, वेरी गुड, शाबाश। बिल्कुल फ्री होके टाइप करें, इजी होके। शाबाश। रीसेट कर लिया है। वो क्या सर गायब हो गया था। हाँ चलेगा। यस, अबू बकर स्कोर दिखाएं। ओहो, अबू बकर स्कोर है बेटा 36। स्कोर आपका जो है वो 36 है और नंबर आपके बने हैं इस हिसाब से 15, 25 में से 15। लेकिन खैर कोई बात नहीं, पहला टेस्ट है, शाबाश।